कैंट यूपीएस और स्टेबलाइजर बनाने वाले पेश करते हैं दौरे हाजिर की जरूरत के एन मुताबिक एक जदीद डिजिटल प्रोडक्ट कैंट सुपर स्मार्ट प्रोटेक्टर, जो बिजली से चलने वाले कीमती आलात मसलन एलईडी टीवी, फ्रिज, फ्रीजर, पानी वाले छोटे पंप को वोल्टेज की कमी बेशी की वजह से जलने से महफूज रखता है। कैंट सुपर स्मार्ट प्रोटेक्टर मुश्तमिल है एक अदद वोल्ट मीटर और एक अदद एम्पेयर मीटर पर, जो सारिफ को बिजली के निजाम में वोल्टेज के उतार चढ़ाव से आगाह रखता है। और जैसे ही वोल्ट मुकर्रर करदा महफूज हद से कम या ज्यादा होते हैं, कैंट सुपर स्मार्ट प्रोटेक्टर आलात को बिजली की सप्लाई बंद कर देता है, जिससे वो जलने से बच जाते हैं। इस डिजिटल कैंट सुपर स्मार्ट प्रोटेक्टर की सबसे अहम खूबी ओवरलोड ट्रिपिंग है। जब भी आलात किसी किस्म की खराबी की वजह से ज्यादा करंट लेना शुरू कर देते हैं तो ये फौरन ट्रिप कर जाता है। कैंट सुपर स्मार्ट प्रोटेक्टर अपने करीबी इलेक्ट्रिक स्टोर या होम अप्लायंस डीलर से नाम लेकर तलब करें। इसके अलावा आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं हमारे फेसबुक पेज पे कैंट यूपीएस एंड स्टेबलाइजर्स।